ये सेकंड हमारा पैकेज यूनिट है, सेम कैपेसिटी 20 टन। जो पहला चेक किया था वहाँ पर प्रॉब्लम आ रहा था इलेक्ट्रिक का, ठीक है। यहाँ पर भी सिचुएशन ऐसे ही है, ये डेंजर है, आप ये देख सकते हैं। इसका रेड वो चली गई क्योंकि केबल जो है पर बट पोजीशन जो है ना वो ठीक। अभी हमारा सिस्टम जो है ना वो पोजीशन पे है। सबसे पहले हम लोग करेंगे यहाँ से इसको हम आइसोलेटर से बंद करेंगे, लेकिन पहले आपको इसका चेक करवा देते हैं हम लोग, इसके वोल्टेज कितने रहने चाहिए। ये एक सेकंड में आपको वोल्टेज दिखाता हूँ। अच्छा, आपने एहतियात करनी है कि आपको जो है ना ये हम लोग फेस टू फेस चेक करेंगे। रेड टू येलो आ रहा है हमारा 405, ठीक है। रेड टू ब्लू 408, येलो टू ब्लू। इट्स मीन कि हमारा 3 फेस जो लाइन है वो हमारा बिल्कुल करेक्ट आ रहा है, ठीक है। अब हम लोग चेक करते हैं कंप्रेसर को। ये हमारा कंप्रेसर है, कंप्रेसर के हम लोग एम्पेयर चेक करेंगे इसको सेल्फ स्टार्ट करके। ये हम पहला कंप्रेसर स्टार्ट करते हैं 2.8 2.7। इसके अंदर गैस का प्रॉब्लम आ रहा है। दूसरा हम चेक करेंगे कंप्रेसर ऑन करके। अब 1 बाई 1 चेक करते हैं हम लोग। अब ब्लोअर मोटर ऑन करके देखेंगे हम लोग ब्लोअर मोटर कितने फेस ले रहे हैं। 0.7, ठीक है। अब हम लोग चेक करेंगे इसके वोल्टेज कंडेंसर फैन मोटर के। सबसे पहले आपने क्या करना है, आपने यहाँ से आइसोलेटर को बंद करना है। ये आपका सिस्टम आपका अभी आपने वेरीफाई करने के लिए आपने दोबारा चेक करना है, लेकिन आपने कंप्रेसर ऑन नहीं करना है, आपने सिर्फ कंडेंसर ऑन करके देखना है। ये आपका सिस्टम अभी ऑन नहीं हुआ। एक बार चेक करेंगे। अब हमारा सिस्टम कंप्लीट शट डाउन हो गया, लेकिन वेरीफाई करने के लिए एक बार फिर इसके वोल्टेज चेक करेंगे। येलो टू फेस, येलो टू रेड, रेड टू येलो। अब हम न्यूट्रल के साथ चेक करेंगे। अब हमारा सिस्टम कंप्लीट